कि जैसे इंडिया ने अटैक करा है, जाहिर सी बात है टेरर कैंप्स पर अटैक करा है, तो पाकिस्तान इतना रिटेलिएट क्यों कर रहा है? अगर टेररिस्ट मरे हैं तो एक तो हमने तुम्हारी धरती से टेररिस्ट को हटा दिया है, या तो तुम टेररिस्ट को सपोर्ट कर रहे हो या फिर वो पाकिस्तानी थे, तो वो इतना रिटेलिएट क्यों कर रहे हैं? ये लोग भी ऐसी बातें मीडिया में उड़ रही है। देखो, आपके हमारे लिए टेररिस्ट है ना, पाकिस्तान के तो अपने बच्चे हैं, राइट। हमने जब भी बोला कि ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, हमने यूएन में बोला, हमने दुनिया के सामने बोला कि ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, इनको बैन करो। करेक्ट। हम पहले दिन से क्लियर थे, लेकिन क्या पाकिस्तान वो मानने को तैयार था?